हेलो स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स। देखिए आज भी जैसी उम्मीद थी वैसा तो कुछ नहीं हुआ। पोखरियाल साहब आए, बहुत लंबी चर्चा की, बताया भाई टीचर्स योद्धा हैं, 33 करोड़ विद्यार्थी ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, बहुत सारी बातें की, विश्व गुरु बनाने की, राष्ट्रीय शिक्षा नीति की, बहुत सारी बात की, बट जो बच्चे सुनना चाहते थे वो बात नहीं की। बट फिर भी जो टेक अवेज हैं उन्होंने ये कह दिया भाई फरवरी में तो एग्ज़ाम होंगे नहीं। लास्ट ईयर कुछ पेपर्स फरवरी से स्टार्ट हो गए थे सीबीएसई के, इस बार वो तो होंगे नहीं। बाकी और कुछ क्लैरिटी आई नहीं। इतना और ज़रूर उन्होंने कहा शायद सिलेबस कट अब और नहीं होगा, इंटरनल चॉइसेस जैसी आती हैं वैसी ही रहेंगी, कुछ और चॉइसेस शायद नहीं मिले। बाकी उन्होंने जेई मेन के लिए बताया कि वहाँ पे आपको चॉइसेस दी है, वो सारी बात थी। तो मेन चीज़ यही है, फरवरी तक तो आपके एग्ज़ाम नहीं हो रहे हैं, ये आज का मेजर टेक अवे है। अब कब एग्ज़ाम होंगे इसके लिए उन्होंने कहा हम चर्चा करेंगे, समिति बनाएंगे, मतलब अभी भी क्लैरिटी नहीं है। और ये जितना क्लैरिटी नहीं आ रही, देखिए आज के मिनिस्टर साहब के एड्रेस से क्लियर है कि अब एक्सपेक्टेड करना कि 2-4 दिन में सीबीएसई डेट शीट आ जाएगी, ये शायद गलत होगा। तो अब ये टलता मामला नज़र आ रहा है। और मैं एक बेस्ट गेस लूँ कि भाई जेई मेन को यदि आपने लगभग 40-45-50 दिन लगभग आपने टाला है, तो लगभग इतने ही सारे एग्जाम्स टलेंगे। तो मेरा जो गेस है बेस्ट पॉसिबल केस कि शायद ये मार्च एंड में कुछ पेपर्स स्टार्ट हो पाएँ, उससे पहले अभी लग नहीं रहा। अब क्या होगा कि कुछ जैसे टीचर्स ने क्वेश्चन भी किया था कि भाई हम 1-1.5 महीना चाहते हैं कि एटलीस्ट बच्चों को कुछ रेमेडियल क्लासेस लें, कुछ समझा पाएँ। तो उन्होंने कहा हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि टाइम मिलेगा, इतना टाइम मिलना भी चाहिए। अब देखिए क्या होता है, कब स्कूल्स खुलती हैं, सारा खेल उसी पर डिपेंड करेगा। जब तक कुछ भी स्टेट्स, कोई 4-5 स्टेट्स भी स्कूल्स को ओपन नहीं करेंगे, एग्ज़ाम के लिए डेट दे पाना बहुत मुश्किल होने वाला है। अब देखिए उन्होंने ये भी कह दिया ऑनलाइन नहीं होगी परीक्षा, परीक्षा ऑफलाइन मोड में ही होगी। तो फिर मैं कह रहा हूँ आप लोग अपनी तैयारी कीजिए, फरवरी नहीं मार्च एंड अप्रैल कभी तो एग्ज़ाम होंगे ही, तो आपको तो तैयारी करनी है। और ये बच्चों के लिए ज़्यादा अच्छा है कि फेब में बोर्ड एग्जाम नहीं है, तो पहले आप फेब जेई मेन के लिए जो साइंस के स्टूडेंट्स हैं डट जाएं, अच्छे से करें। आप 11th के टॉपिक्स को भी अभी करें, क्योंकि अब टाइम मिलेगा तो 12th के बोर्ड वाले कुछ स्पेसिफिक डेरिवेशंस आप बाद में चाहो तो टाल सकते हो। अभी आप 11th के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे फोकस करिए, क्योंकि आपका जो जेई मेन का पेपर है वो 11th-12th दोनों से लगभग बराबर आता है, तो उसके लिए जुट जाइए। बाकी आज के एड्रेस से ऐसा कुछ खास आया नहीं जिसकी उम्मीद थी, और मुझे वैसे भी लग रहा था कि शायद कुछ खास आएगा नहीं। अब जो भी और अपडेट्स होंगी, जैसा मैंने आपको हमेशा वादा किया है, इस चैनल पे आपको सबसे पहले सबसे ऑथेंटिक न्यूज़ सबसे जल्दी मिलेगी। ओके, ऑल द बेस्ट, मिलते रहिए, पढ़ते रहिए।